बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू हादी फूड सीक्रेट्स। तो व्यूअर्स, आज की जो हमारी रेसिपी है वो है मसाला टी की। सर्दियों की आमद है और नज़ले ज़ुकाम जिस्म दर्द का बहुत ही मसला रहता है। तो ये मसाला टी आपको सर्दियों में नज़ला ज़ुकाम से बिल्कुल महफूज रखेगी। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, अब ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो करना क्या है, आपने लेने हैं लौंग 5 से 6 अदद। 1 टेबलस्पून आपने सौंफ लेनी है। सूखा हुआ अदरक लेना है, जिसको सुंड भी कहते हैं, वो आपने 1 इंच का टुकड़ा लेना है। बादियान के फूल का 1 पत्ता लेना है आपने, और 8 से 10 काली मिर्च। इन सब चीज़ों को हम मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे। तो व्यूअर्स, मसाला जो है वो हमारा रेडी हो चुका है। अच्छे से फाइन क्वालिटी से आपको इसको ग्राइंड करना है। तो चलते हैं अब इसके नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो व्यूअर्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर कीजिएगा। एक बर्तन में हमने लेना है आधा लीटर दूध। दूध को हम अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून चाय की पत्ती। हाफ़ टी स्पून हम इसमें मसाला टी ऐड कर देंगे जो हमने अभी रेडी की है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अच्छी तरह बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद जैसे ही उबाल आएगा, हम इसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून चीनी। चीनी ऐड करने के बाद अच्छी तरह 5 से 6 मिनट तक इसको बॉईल करेंगे। चाय को जितना ज़्यादा बॉईल किया जाए उतनी ही अच्छी बनती है। तो व्यूअर्स, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, चाय जो है वो हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं। अब बारी है इसको कप में ट्रांसफ़र करने की। तब हम इसको कप में ट्रांसफ़र करेंगे। तो व्यूअर्स, कैसी लगी हमारी आज की रेसिपी, कमेंट सेक्शन में राय ज़रूर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।